आज सुबह खेत में आया तो मेरा ध्यान गया इस फसल में, जिसको लहराता देख मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। चाय पीने बैठा तो याद आया आज सुबह तो मुझे दौड़ लगाने जाना था, लेकिन क्या करूं मेरी आंखें ही 8 बजे खुली। फिर भागता हुआ खेत में आया और ऐसे काम किए जिनसे शरीर को बिल्कुल कष्ट ना हो। फिर मैंने दबा के नाश्ता किया क्योंकि मुझे खेत में जाना है और वापस 1 बजे आना है। तब तक पेट में चूहे मुजरा ना करे, इसलिए नाश्ते को बड़ा सीरियस लेना पड़ता है। देखो अब रात को 11:45 बजे बरसात के 2 छांटे गिरे थे, जिस घटना को पूरे 18 घंटे बीत गए, लेकिन बिजली का कोई अता पता नहीं। लेकिन इन चिड़ियों ने मुझे बिजली से फास्ट खेत के एक कोने से दूसरे कोने तक भगा भगा कर परेशान कर दिया। खैर किसान है तो अपनी जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी। अब कोई कंजूस ही होगा जो कमेंट में जय किसान नहीं लिखेगा। क्या मतलब मैं जबरदस्ती लिखवा रहा हूँ। खैर जय श्री राम।